इसका अपना पर्सनल जुगाड़। ये राइड बहुत इंटरेस्टिंग है गाइस, क्या कुछ नहीं हो रहा है। रेन कवर हम लगा देगा अभी क्योंकि धूल बहुत है यहाँ में ऑफ रोड में, तो रेन कवर धूप से भी बचाते हैं, बारिश से भी बचाते हैं। रेडी रेडी, तो सब कुछ रेडी हो गया। बहुत लेट है, हम लोग मेचुका 186 किलोमीटर गूगल बता रहा है। बाइक ने बहुत प्रॉब्लम क्रिएट किया। अभी यहाँ से निकलते हैं। बाइक को धक्का मार के स्टार्ट करना पड़ेगा भाई, सोच के शर्म आ रहा है हमको। तो आयन ब्रो मदद करेगा धक्का मारने में, बॉडी बिल्डर है अपना भाई। एक धक्का मारेगा बाइक स्टार्ट हो जाएगा। बाइक स्टार्ट हो गया। शर्म लगा रहे, बाइक जवाब दे रहा है यार। बैटरी चार्ज करना था, आलो में बैटरी चार्ज करने के लिए भी सिर्फ एक ही दुकान मिला, वो भी बंद। ना बारिश हो रहा है ना धूप दे रहा है, फिर भी गर्मी, बाप रे बाप। ब्रो योर ब्लिंकर्स। सबसे आगे जा रहा है आयन ब्रो, सेकंड इंद्रजीत ब्रो, देन अग्नि ब्रो। चैनल नेम डिस्क्रिप्शन में होगा। पूरा रात को हम लोग बहुत इंजॉय किया, बहुत स्ट्रगल किया, बाइक्स खराब हुआ। स्ट्रगल मेक्स यू स्ट्रॉन्गर, यू नो। फिर भी ये राइड तो कंप्लीट करके ही छोड़ेगा। जिस चीज़ को स्टार्ट किया उसको तो ख़त्म करना ही है भाई। ओके गाइस, सो मेरा बैटरी भी थोड़ा लो है, फिर मेचुका का रास्ता बहुत लंबा है, बहुत कुछ रिकॉर्ड करना है, तो फिलहाल बैटरी कंजर्व करना पड़ेगा। Menchuca is 128 kilometer more, and we are estimating like more than 70 or 75, but it's actually 128, freaking 128। यहाँ में जो घर लोग का स्ट्रक्चर्स है वो लोग ज़्यादा सुंदर है। जितना अंदर जा रहे हैं उतना ही अलग ही स्ट्रक्चर देखने मिल रहे हैं। घर लोग का स्ट्रक्चर चेंज हो रहा है, पूरा विजिबल है, पूरा पता चलता है, अलग अलग घर का स्टाइल है। और रोड कंडीशन, बाप रे बाप, कैसे भूल सकता है रोड कंडीशंस को। देखो देखो, पूरा डिफरेंस पता चलता है जब पासीघाट से आता है हाईवे से। आपको हाईवे मिलेगा, हाईवे का मजा लेते लेते अचानक आपको ये देखना पड़ सकता है। ऑफ रोड के लिए तैयार रहो बस। अगर यहाँ पे आप लोग आने के लिए सोच रहे हैं तो देखो, लैंडस्लाइड हुआ है एकदम रिसेंट का है ये, तो रिसेंटली हुआ वाला लैंडस्लाइड है ये तो, बाप रे बाप। और right now we're at Tato and this is Hiba Line होटल है। बढ़िया लग रहा है सीनरी इधर में, और इसमें डायरेक्ट टर्न होके हम लोग आया। अभी यहाँ पे रुका क्योंकि सामने ये व्यू है। बहुत देर तक देख के बैठ सकेगा इसको ना ब्रो। पूरा दिन निकल जाएगा ना, फिर भी सेटिस्फाइंग है ये, बहुत सेटिस्फाइंग है ऐसा देखना है। लकड़ी का घर बना हुआ है, सब लकड़ी का घर है यहाँ में, लकड़ी की कमी नहीं है, और टाउन में लकड़ी का इतना दाम है। वाह, यहाँ पे रुकना तो बनता है। यहाँ देखो इतना सुंदर सा वाटरफॉल। अब इधर देखो इतना बड़ा सा ये सीनिक ब्यूटी। वही तो, कहाँ से आ रहा है। वहाँ पे ना बैठ के, और वो वहाँ पे बैठ के बढ़िया से खा सके ना, मजा आएगा। आते समय ब्रेकफास्ट करते हैं यहाँ पे, सॉरी लंच करते हैं, नहीं तो ब्रेकफास्ट या लंच कुछ करता है यहाँ पे। टाइम होता ना तो साला वहाँ जाके नहाता। लेकिन हमें बहुत जगह में हॉर्सेस दिखाई दे रहा है। हॉर्स नहीं, एक्चुअली पोनी है ये। तो बड़ा है यार ये तो, बाप रे बाप, बहुत बड़ा है यार ये तो। ऑलराइट, वेलकम टू मेचुका। तातो 39 kilometers, मेचुका 89 kilometers। सो here are the bikes। यहाँ पे पार्क करके रख दिया क्योंकि अभी 89 किलोमीटर और है मेचुका, और इतना देर तक हम लोग भूखा पेट नहीं राइड कर सकते। तो यहाँ में ओनली वन, रिपीट ओनली वन, एक ही होटल मिला इतना दूर में, तो खाते थोड़ा खाना वाना,
और खाने में एक स्पेशल मीट है, क्या है वो? अरे वो है आपका मिठुन का मीट। मिठुन का मीट। मिठुन का सो मीट। टुडे वी आर गोइंग टू ईट मिठुन का मीट। मिठुन मीट। वो वेरी रेयर है। हाँ। तो ये आपको अरुणाचल में मिलेगा और थोड़ा बहुत हिल्स जो है वहाँ पे मिलेगा, लेकिन इट्स अ वेरी रेयर मीट एंड इट इज़ वेरी टेस्टी। या सो लेट्स सी क्या है। ना 3 hours later. ओके गाइस, सो राइट नाउ मैं मेचुका पहुंच गया। 9-10 बजे निकला था, अभी पहुंचा है 7 बजे पहुंचा है। आधा घंटा हो ही गया पहुंच के। और ये अभी पटोला होम स्टे बोल के है जहाँ में हम लोग है। होम स्टे बहुत क्यूट है, पूरा लकड़ी से बना हुआ है, पूरा लकड़ी से बना हुआ है ये होम स्टे। और प्राइस बहुत रिजनेबल है, पर हेड 250 था। फिर नेक्स्ट डे भी बैठ सकते हैं, इतना अफोर्डेबल प्राइस है। तो अरे हम तो, मेरा बस चले तो हम तो 1 हफ्ता रह लेगा। तो हाँ, जैसे तैसे हम लोग पहुँच गया। उपाय नहीं, मेहनत तो बहुत लगा यहाँ पहुँचने के लिए, बट इन्जॉय किया। एडवेंचर राइड था ये, तो ऐसा तो होना ही था। आपसे मिलकर अच्छा लगा। अच्छा लगा। आपसे मिलकर अच्छा लगा।